जो जो स्टेट को सप्लाई होता इतिमध्य राजस्थान पुडुचेरी मध्य प्रदेश ओडिशा रे मध्य किछि मात्रा रे आसीथिला आमर डेटा हिसाब रे मात्र 130 टी नंबर ऑफ कप सिरप आसीथिला दैट टू ओडिशा रे वेस्टर्न ओडिशा रे बरगढ़ को किंतु काहा को दिया हेनी आ होलसेल लेवल रे ही आमे तांको फ्रीज कर देजो मतलब फॉर्म 15 इश्यू करा हे जाय तेणु आमर किछि पैनिक हेबा को नाही कोठी की डिस्ट्रीब्यूट हेनी कि काहा को रिटेल स्टेज रे भी काहा को दिया सेल करा हेनी तेणु केही कंज्यूम करना कि किछि एडीआर रिपोर्टिंग आसीनी बाकी सैम्पलिंग मध्य हेछि ताको हमें वेट करिछु ता परे जे कि हमें किछि कहि परिबो बाकी विथ रिगार्ड टू एडवाइजरी सेटा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्रिकॉशनरी आगुतुरा किनी देई देइछंती कहीं कि ना छोट पिला को देवा बेलू को आम सतर्क रहा दरकार आउ फर्दर आउ अन्य कौन सी कप सिरप रे काले केबे किछि हबो बोली जेहेतु सेंसिटिव से माने सब जिनस को प्रत्येक एलोपैथी ड्रग रे किछि ना किछि साइड इफेक्ट थाए जेहेतु से माने बहुत सेंसिटिव सेति पे देखि चाहि देबा लागि आसीछि एंड बिलो 2 इयर्स सेटा को प्रोहिबिट बैन हेनी किंतु रेस्ट्रिक्ट प्रोहिबिशन पई एबे पई गोटे एडवाइजरी हेछि सेटा तार जो सैंपल जाइतला तार जो किछि डिटेल्स आसिलानी कलेक्शन कोन जाना सेटा हमें वेट करछु डॉक्यूमेंटरी डिटेल्ड रिपोर्ट न आसिला जाके हमें कहबा उचित न बरगढ़ को केबे आसितला मैडम काना अगस्त रे आसितला किंतु काहा को दिया हेनी काहा को दिया जाइना पूर्वरु सी सेम ब्रांड्स एंड कंपनी रो नुआइटा यूजर्स ना एटा मु डिटेल डेटा मागिचे सेटा आसी गेले मु कहि पाइ कोन कंपोनेंट रहितला जहा को किने रेस्ट्रिक्टेड रहबे ए माने डाउट करूचंती डाइथाइल ग्लाइकॉल को जोटा किडनी को इफेक्ट करिवो सेटा कंफर्मेशन परे हमें कहि परिबो टेस्ट रिपोर्ट एबे वर्तमान जो बापा मार होइछन ताको भीतर गोटे भय रहिला कप सिरप को लेकी जे तो बैन हिची से क्षेत्र रे कोन एक्चुअली बैन ता 26 ए अंडर रे हुए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रो से लिस्ट आसे मजरे मजरे अभी पय सामाने गोटे एडवाइजरी इश्यू करचंती तेणु डाक्टर का परामर्श अनुଯାयी जहा करबा उचित एंड सेटा डिटेल डॉक्टर्स माने ही दे पारे पेरेंट्स माने को डरिबार व्यवस्था नाही ना सिरप को नहीं अन्यत्र ना आपण मान को तरफ किछि टीम गठन करा जिवो एको नै कि एवं कोठी कोठी किछि चेक जांच हमर ऑलरेडी एई ऊपर प्रिकॉशनरी एडवाइजरी जोटा आसीला गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को सेटा केमिस्ट ड्रग्स एसोसिएशन को मु सर्कुलेट करि देइ छी ता छडा मैन्युफैक्चरर मान को भी डका हेइ छी तांको संगे गोटे मीटिंग हबा पई आम स्टेट रे जहा प्रिकॉशन नेबा कथा सेटा हमें नउछु ग्राउंड लेवल ले जांच करा जिवो कि टीम गठन yes already we have a task force and we regularly conduct such raids जेमती एमटीपी किट्स रो हेथला कॉस्मेटिक्स ऊपर हेथला कोडिन कंटेनिंग कफ सिरप रो भी हेथला जेबे सेंसिटिव इश्यूज आसे ताकू नै कि हमर टास्क फोर्स अछि जोटा मझरे मझरे रेड करंते